अल्लाम नाजरीन मैं अब्बास खान हूँ और आप हमारा YouTube चैनल देख रहे हैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे आज के एपिसोड में हम आए हैं समाधि वास्ती राम पे ये समाधि लाहौर में जो शाही किला है उसकी शुमाली दीवार के साथ मौजूद है और अभी जो आप पिक्चर्स देख रहे होंगे ये उन्नीस सौ बानवे से लेकर दो हज़ार सत्रह के पिक्चर्स हैं जब उन्नीस सौ बानवे में इंडिया में बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया था तो उसके बाद गुस्से से कुछ जो हमारे लोग थे उन्होंने इस समाधि को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था जिस तकरीबन तो ये समाधि तबाह तो बर्बाद हो चुकी थी लेकिन अब हमारे जो आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब है उन्होंने स्टेप्स लिए हैं और इसको दोबारा से रिनोवेट करके इसकी जो असल चक्कर में बहाल करके इसको महफूज कर दिया गया अब हम थोड़ी सी हिस्ट्री देख लेते हैं कि ये समाधि किन की है और इनका क्या बायोडाटा है इनकी क्या हिस्ट्री है एक सी हिस्ट्री मैं आपको इनकी बता देता हूँ यह समाधि जैसे कि इसके नाम से ज़ाहिर है कि ये वास्ती राम की थी जो सत्रह में पैदा हुए थे और अठारह में उनकी डेथ हुई थी इनके बाप का नाम जो था वो बोला सिंह था पेशे के अतबार से आप एक अपने वक्त बहुत मशहूर और मरूफ हकीम थे और इन्होंने अपनी ये पूरी ज़िंदगी है वो तिब यानी कि इलाज व में सर्फ कर दी थी और ये लोगों का फ्री में इलाज करते थे ये बहुत ज़्यादा मजहबी और परहेजगार भी थे इनके हाथ जो हमारा सिख अम्पायर हम है उनके या जो सिख रिलीजन से ताल्लुक़ रखते हैं उनके यहाँ ये बहुत ज़्यादा आना जाना था जिनमें से चंद बड़े जो मरूफ नाम है वो गंडा सिंह है झंडा सिंह है गुजर सिंह है और लहना सिंह है वो इनके पास अक्सर आते रहते थे इवन के जो सिख अम्पायर के बानी महाराजा रंजीत सिंह हैं हमारे जो पंजाब की सिख अम्पायर थी उसके जिन बुनियाद रखी थी महाराजा रंजीत सिंह वो भी इन्हें अपना गुरु और इन्हें अपना उस्ताद मानते थे जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि ये पेशे के अतबार से एक डॉक्टर या हकीम थे और ये बहुत ही ज़्यादा काबिल हकीम थे और इनके अपने दौर में बहुत दूर दूर तक मतलब इनकी लोगों को मशहूर थे कि इनकी शफायाबी है जो बहुत ज़्यादा है जो भी बंदा इनके पास आता था वो से शफा पा के जाता था और इनके तखवा की कहानियाँ भी बड़ी मशहूर थी इवन के कुछ लोग यहाँ तक भी कहते थे कि इनके पास कुछ माफ वुल्फरात जो ताकतें हैं वो भी इनके पास हैं जिसकी वजह से ये जिस बंदे का भी इलाज करते हैं वो बंदा ठीक हो जाता है महाराजा रंजीत सिंह जो है उनके बारे में अक्सर कहा करते थे कि वास्त्री राम की मेहरबानी से वो भया की लड़ाई में कामयाब हुए थे जिसने लाहौर पर कब्जा करने की तस्दीक की के बारे में ज्यादा तो हमें हिस्ट्री मौजूद नहीं है लेकिन जो एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो मैं इसमें ऐड कर देता हूँ कि इनके जो वाले थे वो गुरु जो सिक्खी एक गुरु गोबिंद सिंह जो हैं उनके बारे में मशहूर था कि उनके बड़े ही क्लोज रिलेशन में थे मतलब वो उनके करीबी साथियों में उनका शुमार होता था और दूसरा एक इनका ये पॉइंट था दूसरा ये कि महाराजा रणजीत सिंह इनको अपना गुरु और अपना इनको उस्ताद भी मानते थे जैसे कि ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ 1802 में जब इनका इंतकाल हो गया था उस तो उस वक्त महाराजा रणजीत सिंह ने इसी मकाम पे इनकी ये समाधि तामीर करवाई थी और इनकी इसी जगह पे ही इनकी जो लाश है उसको नज़र आतिश किया गया था जैसे कि उनका कल्चर और जो उनका मजहबी सुमात हैं वो उनकी इसी जगह पे ही आ, की गई थी और ये अपने दो दौर की एक बड़ी ख़ूबसूरत बिल्डिंग थी क्योंकि इस पर उस टाइम जी सिंह ने काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की थी इन आ, इनकी एक ये समाधि तो लाहौर में होगी और दूसरा जो हमारा मशर्की पंजाब है रियासत पंजाब जिसको भी हम कहते हैं जो इंडिया में है वहाँ भी उसके जो अमृतसर साहब शहर है वहाँ उसमें ढा विन ढाब वास्ती राम के नाम से भी एक पूरा बाजार मौजूद है वो इनकी ही याद में उस बाज़ार का जो नाम है वो ढा बी नाम से रखा गया है इस समाधि का जो बैरूनी दीवार हैं वो मुकम्मल तौर पे संगे मरमर से जो तरचित सिले हैं उससे आरास्ता की गई है जब और जबकि इसकी अंदरूनी सतह हैं उनके ऊपर आरैशी और नक़ाशी का बहुत ही नफीस काम किया गया है इस समाधि का जो स्ट्रक्चर है वो हमारे सिख एम्पायर या सिख पीरियड के दौरान का है कि जिस तरह उस पीरियड में बिल्डिंग्स बनाई गई थी ये उसी तरह से बिल्डिंग का स्ट्रक्चर है इसकी जो टोटल एरिया है वो एक कनाल दस मरले के करीब है और ये एक मुरबे शक्ल की बिल्डिंग है जिस इस समाधि को जो पाकिस्तान का उन्नीस सौ पचहत्तर का एक तहफ़ नवादरात या ऐसी हेरीटेज साइट्स का जो क़ानून है उसके मुताबिक इसको एक महफूज तारीखी वरसा करार दे दिया गया इसका मतलब यह है कि अगर कोई भी शख्स इस समाधि या इस बिल्डिंग को नुकसान पहुँचाएगा तो उसको कैदों कैद भी किया जा सकता है या उसको फ़ाइन भी लग सकता है या उसको दोनों कैद भी और उसको फ़ाइन भी पे करना पड़ेगा अगर अब तक इतना ही आ, अपना और अपने चैनल का ख्याल रखिएगा अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको आगे लाजमी शेयर कीजिएगा और अगर आपकी कोई सुजेशन हो तो आप उसको कमेंट्स बॉक्स में हमें ज़रूर आप बता सकते हैं और दूसरा अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा हो आप हमारी वीडियोस को इन्फॉर्मेटिव समझते हैं और अगर हमारा काम आपको पसंद आ रहा है तो आप काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें अब तक के लिए इतना ही अल्लाह हाफिज़